बुक लेके आना। हाय फॉर यू। हाय मृदु। हाय। इडियट, रुक जाओ। इस कॉलेज में दो ही दिल वाले हैं, एक है अरुण, दूसरा मैं। उसमें तुम में सिर्फ तकरार है, मुझ में तुम में। हमारे बीच हजारों समस्याएं हैं, इसलिए गाढ़ा नहीं करना उन्हें। ठीक बात है। अरे छोकरियों के साथ ठट्ठा करो, लेकिन शराफत नहीं छोड़ना। चल भूल जाओ। ये भी ठीक बात है ना? अरे जाने दे। जाने दे भाई। क्या? बाप रे। अरे अरे बाप रे, दुखता यार। अरे तमाशा क्या देख रहे हो? छोड़ो इन लोगों को। अरे छोड़ो। अरे मुझे गुस्सा आ गया तो मेरा भी हाथ उठ जाएगा। मान जा मान जा। क्या झगड़ा है? क्या लगा रखा है ये? छोड़ दिया तो भी मार रहा है। लड़ना नहीं आता, समझा क्या? ये ले। अरे क्यों लड़ रहे हो? क्यों लड़ रहे हो? अरे मान जाओ, कुछ सुनाओ इनको। कैसा रहा इनको? अरे क्यों तोड़ रहे हो? ना तोड़ो, ना तोड़ो। अरे बंद करो, रुक जाओ, बाज आ जाओ तुम लोग। यूजलेस फेलो। अरे कोई रोको इनको, सब तोड़ देंगे। अरे मेरी बात मान लो, रुक जाओ, कारीगरी किसको दिखाता था? अरुण बंदरों का मदारी है। मर गया क्या? Students fight. That's good, yaar.